अस्सलाम वालेकुम भाइयों, आप लोगों को जो है ना आज एक रेसर्स का पेयर दिखाने मैंने मादी आपको दिखाई थी कि जॉन अर्दन क्रॉस के अंदर है, और नर भी मैंने आप लोगों को माशाल्लाह से दिखाया था कि रिंग बर्ड है। बड़ा ही खूबसूरत माशाल्लाह से पेयर है। जिस भाई को भी समझ आए लाजमी रब्ता करें। मुनासिब कीमत के अंदर दे रहा हूँ। जॉन अर्दन होने की गारंटी है क्योंकि मेरे पास जो है ना वो जॉन अर्दन मादी पड़ी हुई है जिसकी ये पट्टी है। ठीक है, तो अब आपको कबूतरी दिखाने लगूँ और नर भी दिखाने लगूँ। माशाल्लाह से दोनों ब्लैक चेकर्ड हैं। ठीक है, मादी वैसी ऑब्वियसली जैसे आपको पता वाइट कलियों के अंदर है। कबूतर दिखाता हूँ आपको, अंडे दिए हुए हैं इसने। ये चेक करिएगा, ये माशाल्लाह से मादी है। ठीक है, ये देख लें। ठीक है, ये माशाल्लाह से मादी है और ये माशाल्लाह से नर है। नर जो है ना वो अंडों पे बैठा हुआ है। ठीक है, ये चेक करें, माशाल्लाह से रिंग बर्ड है। ठीक है, अंडे इन्होंने दिए हुए हैं। जिस भाई को भी चाहिए लाजमी रब्ता करें। इंशाल्लाह मुनासिब कीमत में सिर्फ और सिर्फ 8,000 रुपये पे दे रहा हूँ। ये अपॉर्चुनिटी आपको दोबारा नहीं मिलेगी इस रेट पे देने के लिए।